बड़े बड़े जो दिखे लोग, तिनके व्यापे चिंता रोग। जो जितना बड़ा नजर आ रहा है ना हमें, किसके पास बड़ा धन है, बहुत बड़ी बड़ी गाड़ियां हैं, बड़ा खुश रहता होगा, कभी उसके दिल से पूछिए बैठ के। हमें लगता है क्योंकि हम कभी भी अपनी प्रेजेंट सिचुएशन से संतुष्ट नहीं रहते। दूसरे की थाली में घी ज्यादा ही लगता है हमेशा। बचपन में थे तब लगता था कि जब बड़े हो जाएंगे ना तब खुश रहेंगे, तभी है आनंद। जब बड़े हो गए